अस्सलाम गाइस, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। और मैं आ गया हूँ बोनफायर नाइट पे, और वो भी मेरे नानी के घर। तो चले आप लोगों को बोनफायर का टूर करवाते हैं और आप लोग बहुत एंजॉय करेंगे। फेवरेट सॉन्ग है वो वाली शेर हमें सुनाएंगे? हम भी सुनेंगे। चलें जी, ये लिस्ट में से एक सॉन्ग सुनाएंगे कि हम फैमिली को भी इस इवेंट में इन्वॉल्व, कोई साथ में कोई सॉन्ग डेडिकेशन, ये भी हम साथ साथ करते हैं। बहुत कम ही लोग प्रमोट होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 2007 हेलो कि तेरे लिए दुनिया छोड़ती है, मुझ पे ही सांस आके रुके, पर तुझको इतना चाहता हूँ कि तू कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग ये एंजॉय कर रहे होंगे। और चलें, आपको अभी और भी है, ये दिखाऊंगा सारा कुछ। तो चलें, चलते हैं। पीछे चल रहा है बोनफायर और बहुत इंजॉय कर रहे हैं यार। मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी इंजॉय कर रहे होंगे।
और चले हम भी थोड़ा बहुत गाना गा लेते हैं। तू मेरी इमानत है हम आ गए हैं वापस घर। तो चलें फिर इंशाल्लाह आपको अगले व्लॉग में मिलेंगे। तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल।